The man behind the wheel smiles, a crooked smile. The man on the chair smiles. The man outside waits. Waits till the tears dry up. Waits till the flames shoot up. Waits till another transgender illuminates. For them, it is an indignation or there is fire. Death was too unrevealing in this person's life, where people entangle me in their webs. Their voices sound like sweet like melodies, but their deeds is as ghastly as to see. Though I'm deprived by my own ones, there's still the sense of human remains. We have seen, never joined mud, why did we die by birth? Well, good evening, ladies and gentlemen. I'm Rohit Varma, your host tonight, and I welcome you all to the most emotional journey of being celebrating ourselves. When I talk about ourselves, it's not about the man, woman, he, she. We are celebrating love, you know. Now let me start asking a question from all of you. What love according to you is? Ma'am, will you tell me what love according to you is? It's something which can, you can explore love. And love according to me is not only an expression, but it is something which is the most divine thing in this world. You can give love. But do you think love has got any gender? No. Okay. Now my second question to all of you is, if you mix the color, seven colors of the rainbow together in the color palette, what's the color do you get? If you mix the seven colors of the rainbow in the color palette, what color you will get? I think the color of love. I think, of course, every color is mixed with the. If you blend one color, it becomes one color that is Safi. Safi. Accordingly, yes. It is Safi. You're very well read. Well, yes, the Safi. We are all talking about Safi today. Well, technically, I'm a very bold and unapologetic personality in front of you. I have never done the hosting in my life. This is my first experience. But during this journey, I got a very beautiful message from a dear friend, and I went for this beautiful screening of this movie, which really moved me completely, not as me as a person, but my whole individuality, which left me speechless. I was so moved that I could not sleep for 2 days. Because each and everybody over here has gone through one kind of experience in life. Even I have gone through a lot in my life, coming from a technical background, from a very, very rich background where my father was German Railways. When I came out of the closet in 1996, you know, my family gave up on me. I was thrown out of my family, but my head was very high. You know, I wanted to achieve certain things in my life. And for me, whatever hurdles came, you know, I crossed that. And today I'm standing tall and talking in front of you with my pride and my dignity. So for me, I could relate to Safed. You know, people over here, there's so many people, you know, we discriminate between people, he, she, bisexual, gay, lesbian. I think it doesn't matter whatever person's orientation is. What matters how one human connects to another human being. That's what I have learned from my life. That's what my doctor has always taught me. And then there's a beautiful life. People started bombarding my WhatsApp messages with this trailers and beautiful messages, you know, from like, you know, from every corner where people were calling me and talking about this only movie, which was Safed, which really, without even knowing, I started promoting in the social media, and everybody would say, what Safed is all about? Safed is all about celebrating, celebrating love, celebrating yourself, celebrating your individuality. Without wasting any time, I would like to talk about a documentary about this movie which I saw, which was very beautifully done by Mr. Sameer Halima. Sameer? Halim. Mr. Sameer Halim is here? Yes. Where is he? Sameer. You have no idea what you have given to the society. Sameer, when this project came to you to do the documentary, what did you feel? First, tell me, what is your orientation? Are you gay, bisexual, or you are trisexual? I'm
Don't tell me you are straight. I am, but I am straight, but I am not like, I am open to anything. You experiment a lot of things in your life. I won't back out. You won't back out, but I do respect everybody on this earth. Tell me about something about this documentary, you know, something that you did. What was going on in your mind, you know? Like, what did you feel by during this journey? See, firstly, what happened was, I was never aware of transgenders or some other community. I was a normal human. I just graduated from college. I started working in films, and suddenly one day we start filming somewhere, and that was the experience. Like, I suddenly got to know a lot of transgenders, and secondly, they were very normal. They were normal than me. Like us. Yes, they were like, they were very open to me than I was open to them. So that opened my mind. That changed my mind that, oh shit, they need to speak out, and if they cannot, then I have to do something for them. So that is when I was friends with Salman, I was friends with the other transgenders on the set, and they made me feel friendly, and that is why I tried to take their story ahead and make a documentary. But as a person, did it move you as your individuality? You know, did it affect your soul, or you know, you could get connected to them emotionally? What really moved me was the ignorance, because everyone was aware of it. You are aware, I am aware, everybody in this world are aware of the situation, are aware of these people. But the second part is, they are ignorant about it. And that, yes, and that is what moved me. Then why are they ignoring? You are aware, but you are at the same time ignoring. What is the problem in accepting that? You want yourself to be accepted, you do something, you want it to be accepted. If they are just being themselves, and you are trying to teach them that you are wrong, you are trying to tell them. One day they can stand up and tell you that you are wrong. What will you do then? They have the less majority, that is why you are not, you are able to pinpointer. So, yeah. Let me tell you, I wish you all the best. All the best. You keep on doing good work and give to the world the best. You and the best will always come back to you. Okay. Now, before I talk about the man, you know, whom I'm seeing him socially and ever came close to him, and I will. Oh, your documentary is going to say, okay, sorry. Isn't it heart touching? It moves us, yes, my heart is filled. Now before I call one man, I want to tell you about him. Couple of years back, I happened to see him in Sonu Nigam's house, and you know, I thought that he's been very judgmental. I thought that he's a little judgmental, and I had my own opinion, because I was just, I very carry a very strong aura. And gradually and emotionally, I kept on seeing him in the social gatherings everywhere. And I was not knowing that he's so emotional, so deep, so beautiful, and a gorgeous human being when I connected with him. Okay, I came to know about his journey from the dark alleys of Muzaffarnagar to the escalators of Mumbai. His journey has been a roller coaster. He was an ice cream seller and struggled his life to become he touched so many people's heart that he became, he's a rising son of India, who is bringing up such an emotional and such a sensitive topic, you know, that you need no introduction. I know you have done a couple of movies he's produced, like Sarab Jeet, this goes on, Ram Leela, Kappar, and like, you know, I don't want to talk about this, because I was so moved when I saw the movie Safed, and he invited me with so much of love, and he gave me a call yesterday, and he said, Rohit, I really want you to host this. The host is not my subject. I make people look good. But I could not say no to him, because the sensitive subject he got to the society, which has moved me. I'm standing, leaving all our work. We are over here to support him. So without wasting any time, I would like to call on over here next to me the most incredible and the most beautiful human being whom I met recently, Sandeep Bhaiya. Please come over here.
Thank you for bringing this up. Thank you for being so beautiful the way you are. Thank you for bringing the subject. What, when you were doing Sabbath, how did this concept came in your mind, and why, like, you know, you wanted to do a subject which was a, such a high risk subject in the society? I have told this past in my interviews that actually, I do still consider myself a newcomer as a, in the industry, because my father is not somebody who belongs to the industry, or even my mother. So when I thought of making a film, I was very sure nobody will give me a high budgeted film. No big A-listers will work with me. So it's very important to realize who you are. And that's what this film is all about, who they are. That's what we have to realize. So I thought of this film, and I knew the subject itself is a star of this film. So I needed a good actor who can portray these characters to the audience in a very easy manner. So when I wrote this film, it was around 70 to 80 pages. And post that, I made it to 30 pages. And when I narrated this film to a lot of people, they all with all their love and as a friend rejected this film. And nobody wanted to fund this film. And apart from that, nobody wanted to act in this film. So I'm really grateful to people like Abhay and Meera and Chaya Kadam and Jamil Bhai and Barakha. They all supported me, and but obvious, Sameer and a lot of other people, Rahul, I took your name, Dalek, and Mansi, Tarun. Yeah, so they all came together, and let me tell you, everybody worked in this film without any money. That was very important. And I especially want to thank today people who have actually understood, and they have come to cover this, because this is the first press conference where I see very, very limited media. But trust me when they say bolna ye baat. कि जो लोग आए हैं वो लोग इस चीज को इतनी इज्जत दे रहे हैं उसके लिए धन्यवाद. थैंक यू सो मच. एंड आई विल ऑलवेज रिमेंबर दिस फेसेस हु हैव कम फ्रॉम द मीडिया, एंड विल ऑलवेज ऑलवेज बी ग्रेटफुल टू दिस फाइव पीपल हु आर हियर. एंड शिल्पी, आई एम ग्रेटफुल टू यू बिकॉज यू आर अ सिंसियर, यू डू अ वेरी वेरी सिंसियर एंड ग्रेट एफर्ट फॉर ईच एंड एवरीथिंग यू डू. थैंक यू फॉर मेकिंग सफेद एंड रीच वेयर इट इज. थैंक यू. Thank you very much. That was very beautifully said. But yeah, before I call this woman in front of you, like I think, you know, more than the cast of the movie, this plays a very important role. Look at director can write, and you know, you can have a producer, can direct, you can write. But if the kirdar is not very, like if they cannot do the kirdar properly, then the whole movie goes to the. So I think this woman, before I call on the stage, I see her eyes talks everything. Yeah. She her opening scene, you know, when I was watching this documentary, and you know, he sent me a link. The first shot of Kali Ma, you know, and when she's wearing a white sari, but your first shot for a movie, I think it was very heart touching. I could relate to her emotions. I think she's a bad job. I think, you know, just the whole expressions and everything what she delivered, I think is beyond expectations. So without wasting any time, I will call Meera Chopra over here. The most gorgeous, very ambitious, and very, very beautifully talented actress. Tell me one thing, you know, when you when this Sandeep offered you this movie, which was a lot of people want commercial movies. They want to do a commercial movie which is a very high budgeted, and the kind of background you come from, and obviously you must be having 100 restrictions, but you were reading the script, what was going on, and how could you relate? Did you do the research on this? Did you do your homework? You did your workshop? Then how can were you so perfect and then turn on this movie? Main is question ka answer 5 minute baad. Right now I'm in a very different mood because we just did an interview 5 minutes back, और सलमान ने एक बात बोली
जो मैं अभी तक आई एम नॉट एबल टू गेट ओवर दैट कि हम लोग अधूरे हैं. और जब कोई इंसान एक ऐसा वर्ड बोल देता है कि वी आर इनकम्प्लीट, आई फील दिस इज जस्ट सो रॉन्ग. बिकॉज हम सबको भगवान ने पैदा किया है, हम सबको उन्होंने जिंदगी दी है, और किसी को भी ये सोचना नहीं चाहिए कि दे आर इनकम्प्लीट एंड दे आर अधूरा. वी ऑल आर कम्प्लीट इन आवर ओन सेंस. सो नोबडी शुड इवन थिंक दैट कि वो लोग अधूरे पैदा हुए हैं. बट आई कैन अंडरस्टैंड व्हेन सलमा एंड व्हेन एवरीबडी ऑफ देम दे थिंक दैट दे आर इनकम्प्लीट, बिकॉज हम लोगों ने उनको ऐसा फील कराया है. मैं ऑफ टॉपिक चली हूँ दो मिनट के लिए. तीन चार दिन पहले एक इंसिडेंट हुआ था जिससे हमारी पूरी सफेद की टीम बहुत अफेक्ट हुई थी. पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट में एक जज ने एक सेम सेक्स की पेटिशन को उठा के फेंक दिया था और बोला था कि मैं ये इमोरल चीज़ें सुनने के लिए यहाँ पे नहीं आया. और हम सबने उसके बारे में ट्वीट किया था. और जब मैंने ट्वीट किया था तो मेरे को ना कुछ कमेंट्स आए थे. एंड दोज कमेंट्स हैड वर्ड्स लाइक फैगट्स, मीठा, गुड़, छक्का और ये लोग नॉर्मल नहीं है. सो यू नो वी हैव बिकम सो इनसेंसिटिव एंड सो बदतमीज टू गिव वर्ड्स लाइक दीज टू सर्टेन सेक्शन ऑफ सोसाइटी. आप लोगों ने क्या हमें कोई वर्ड्स दिए ऐसे? आप लोगों ने हमें इन लोगों के अंदर कितना गुस्सा होना चाहिए, क्योंकि हम उनको यूजली इन शब्दों से बुलाते हैं. But they have not given us any such words. So यहीं पे clear हो जाता है कि these people are such beautiful soul. और फिर हम बात करते हैं normal की, कि ये लोग normal नहीं है. Normal कौन है? हम लोग normal हैं. मैं कितने normal लोगों को देखती हूँ जो दो तीन शादियाँ कर लेते हैं और तब भी खुश नहीं रहते. मैं कितने normal लोगों को देखती हूँ जो अपने माँ बाप को छोड़ के उनका मुँह नहीं देखते. मैं कितने normal लोगों को देखती हूँ जो सारी रात रग पार्टी करते हैं और सारा दिन सोते हैं. वो लोग नॉर्मल है. सो मेरे को इस टाइम थोड़ा गुस्सा आया हुआ है कि हाउ हैव वी लेट दिस हैपन दैट अ सर्टेन सेक्शन ऑफ सोसाइटी इज लिविंग लाइक दैट. और सफेद इज जस्ट एन एफर्ट टू मेक देम फील वांटेड, टू मेक देम फील इक्वल एंड टू मेक देम फील कंफर्टेबल एंड लव दैट दे आर ऑल्सो लाइक अस, दे आर अस. सो ये जो इनडिफरेंस और इनइक्वालिटी है ना, ये सीरियसली ख़त्म होनी चाहिए. संदीप ने एक एफर्ट लिया है, नहीं लेते लोग. जैसे उन्होंने बोला लोग सपोर्ट ही नहीं करते ऐसी चीज़ों को. बट आई थिंक हाई टाइम हमें करना चाहिए. 21st सेंचुरी एवरीबडी शुड लिव इक्वली, एवरीबडी. आपका क्या क्वेश्चन था? सॉरी, I'll come to that later on. But adding to this, you know, I want to represent all of you over here, ma'am. I would like to tell you something. Our strength has never come lifting the weight in the gym. Our strength has come within our own self whenever our life has knocked us down. Okay? And for me, life does not qualify by fluent English or a rich lifestyle or a branded clothes. Life is measured by the numbers of people smile after hearing our name. So I believe in that. Because when something happens, when something happens, तो हम ही लोगों को बुलाते हैं दुआओं देने के लिए, हम ही लोगों से दुआएं लेते हैं. तो आई थिंक सो हम डिफरेंट नहीं है, आप सब डिफरेंट हैं. एज़ इट मामा, वी ऑल आर वेरी ब्यूटीफुल. मैं इन सब का दिल निकालूं, आप सब का दिल निकालूं और एक बैलेट में रखूं और मैं बताऊं कि इसका दिल कौन सा है, तो आई थिंक इसका जवाब किसी के पास नहीं होगा. सो आई थिंक इट्स वेरी इमोशनल. वी नॉट कम टू कॉल समवन एल्स who is a very cute, I think जब वो उनके मम्मी के पेट के अंदर होंगे तो उन्होंने मम्मा ने क्या खाया होगा, आई डोंट नो क्या खाया था आपने जब आपके पेट में आपका बेटा था. ओके, ही इज अ वेरी क्यूट गाय, वेरी स्वीट, जो मैं सोच नहीं, मैं कल्पना भी नहीं कर सकता हूँ कि वो इतना स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर इतनी ब्यूटीफुली अदा कर सकता है. बिकॉज इट वॉज नॉट अ इजी जॉब टू प्ले समवन हुम यू आर नॉट. ओके, बहुत भारी भरकम ऐड किए हैं जब ये इंडस्ट्री में आए, उन्होंने तहलका मचा दिया. इनफैक्ट मेरे बहुत क्लोज दोस्त हैं अमित खन्ना, जब इनकी पिक्चर उन्होंने खींची थी तो बाबा पूरे गे वर्ल्ड, स्ट्रेट नहीं पूरे गे वर्ल्ड में सेंसेशन हो गया था कि भैया ये इनकी लड़का है कौन, यू नो, कर्ली हेयर, वेरी हाई फैशन गाय, प्रीस्ट ऑफ द गॉडेस, ही केम फ्रॉम
feather from which angle, from which species of the earth he came over here. And obviously, sari queens the line mara yoga industry mein sab hum log to deal karte hain. Hamara to bas simple na pate to bhaiya nahi pate to sahi hai. Whatever. So main bahut time nahi waste karunga. Main bolna chahunga one of the most sweetest human being. उनकी मम्मी ने उनको इतनी अच्छी अपब्रिंगिंग दी. जब मेरे को आज भी याद है, मेरे को शुरू भैया का मिले तो उन्होंने मेरे पैर छुए थे और उन्होंने बोला था मेरे से कि यू आर वेरी गॉर्जियस, वेरी प्रिटी. तब से मेरा वो बेटे की तरह हो गया, तो वो तो दिमाग से निकल ही गया वो सिस्टम. बट आई वुड लाइक टू कॉल हिम द वेरी टैलेंटेड, हु इज गॉट अ ब्राइट फ्यूचर. इनफैक्ट मैंने उनको मैसेज भी किया था कि आई थिंक यू वो चुके ना नेशनल अवार्ड फॉर दिस. आई थिंक अबे कम ओवर हियर. And this is not you, this is your DNA inside your mother that you're so beautiful, so humble. What's that? First of all, thank you so much, everyone. And, sir, आपको शायद बोल रहे हैं तो आप नीचे हो गए. कोई बात नहीं, ऊपर आने की ही फिल्म है, नीचे जाने की नहीं. किसी की अगर नीचे गए तो मुझे ऊपर आ गए. बट एनीवेज थैंक यू सो मच. आप लोगों को देख के इतनी खुशी मिल रही है कि ये सफ़ेद जो है जो हमारा था वो लोगों तक पहुंच रहा है. एंड थैंक यू सो मच गुड सर फॉर फर्स्ट ऑफ ऑल इंस्पायरिंग अस विद योर स्टोरी. एंड आई थिंक जो लोग मेरे लेफ्ट में बैठे हैं, आई एम सॉरी टू द राइट वंस, बट द लेफ्ट में बैठे आई थिंक दे आर द मोस्ट करेजियस पीपल आई हैव एवर सीन. और रोज निकलना अपना सर उठा के और दुनिया से लड़ते हुए, आई थिंक वो काबिले तारीफ बात है. तो एक बार खुद के लिए आप ज़रूर सुबह उठ के तालियाँ बजाएं कि हाँ, यू आर ब्रिंगिंग द चेंज, और आप एक चेंज का हिस्सा हैं, और साथ ही साथ अब मैं भी हूँ. और दिस ब्रिंग्स मी टू अ वेरी कॉमन क्वेश्चन जो लोग मुझसे पूछते हैं कि हाँ भाई क्यों सफ़ेद, मतलब सफ़ेद क्यों, पहला काम और पहली फिल्म. तो ये फिल्म तो हमने देख ही ली है जो ज़ी5 पे आ गई है. एंड जो वंडरफुली टैलेंटेड समीर अलीम माई ब्रदर, जो आपने डॉक्यूमेंट्री डायरेक्ट की है, वो मेरे क्यों के सारे जवाब दे देता है. बिकॉज अगर आज के टाइम में अगर कोई ये इंसान सोच रहा है दैट दे आर नॉट अ पार्ट ऑफ दिस सोसाइटी एंड दे चूज टू डाई ओवर लिविंग, आई थिंक वी हैव फेल्ड मोर देन एनीवन. एंड एज सर वी वर डिस्कसिंग, सर ऑल्सो सेड यस्टरडे, आई थिंक वी आर द वंस हु हैव मर्डर्ड देम एंड वी शुड बी पनिश्ड फॉर दैट. So that's the mindset and that's the thinking and that's what I live by, to treat everyone equally, which brings me to Salma. Salma, aapke bina safed ho hi nahi sakta tha. Agar safed ho bhi jata to main chandi nahi ho sakta tha. To chandi jitna aapse pyar karta hai utna shayad aap koi bhi nahi karta hoga. Because agar aap na hote, aapne mere sath baat na bitaya hota. देखिए जब हम मिलते हैं एक दूसरे के साथ बैठते हैं तो पहली मुलाकात में खुशी की बात है तो सभी बोल देते हैं, लेकिन किसी के साथ और स्पेशली सलमा जिनकी एक बहुत ही स्टोरी है, बैक स्टोरी है जो कि बहुत ही सॉरी बट सैडनिंग है, जिसको मैं खुशी में ऑफकोर्स बदलना चाहूँगा, जो मैंने संकेत के थ्रू कोशिश भी की. बट पहली बार मिलने में खुशी की बात तो सभी कर देते हैं, लेकिन अपने दुख की बात कोई नहीं शेयर करता है. और वो उन्होंने अपना दिल मेरे लिए खोला और ऐसा खोला कि मैं खुद ही खुल गया फिल्म में और अच्छे से उसको निभा पाया. तो थैंक यू सो मच सलमा. एंड मेरे जो दो अनमोल रतन मेरे राइट पे खड़े, आई थिंक नथिंग विदाउट यू ऑल, सफेद वॉज नथिंग विदाउट यू ऑल. अगर आप काली नहीं होते सर, आप ना होते नथिंग, कुछ भी ना था. एंड बस यही बोलना चाहूँगा एंड में कि ये जो भेदभाव की रीत है ना, वो बहुत पुरानी हो गई है. अब थोड़ा नई रीतों को आगे बढ़ाते हैं और ये पुरानी वाली रीत छोड़ देते हैं, ताकि आगे जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है हम सब की, इट्स हाई टाइम टू अंडरस्टैंड ईच अदर्स रिस्पॉन्सिबिलिटी, तो वो निभाते हैं अच्छे से. एंड लेट्स लीव द डिफरेंशिएशन ऑफ पीपल ऑन द बेसिस ऑफ हाउ दे ड्रेस, लेट्स लीव इट. थैंक यू. थैंक यू सो मच फॉर ब्यूटीफुल. बट I also want to thank each every spot dada,
आपका जो मेकअप मैन होगा, डिजाइनर्स होंगे, एक एक पर्सन जिन्होंने आपके किरदार निभाया, आपकी हेल्प करी सफेद के लिए, इतना खूबसूरत सब्जेक्ट दिया है हमारे इंडस्ट्री को, मैं तहे दिल से उनका शुक्रिया अदा करूंगा। इससे पहले कि मैं एक और शख्स को बुलाऊं, इनके बारे में एक शायरी में बोलना चाहूंगा कि इनका कहना है कि मुझसे नफरत करना है तो इरादों को मजबूत रखो, मुझसे नफरत करना है तो इरादों को मजबूत रखो, जरा सी चूक हो गई तो मुझसे मोहब्बत हो जाएगी। इनके बारे में इनकी जब मैं डॉक्यूमेंट्री देख रहा था, कुछ बातें इन्होंने कही जो मेरे को समझ में आई, कुछ बातें इन्होंने कही जो मेरे को समझ में नहीं आई, क्योंकि मैं सोचता हूँ कि जिस फैमिली को मैं बिलोंग करता हूँ, यू नो आई कम फ्रॉम वेरी लिटरेचर बैकग्राउंड एंड मैंने जिंदगी हमेशा अपने शर्तों के हिसाब से जी है, मैंने एवरेज माय लाइफ विद माय चांसेस माय कंडीशन। सोसाइटी एक ऐसा सब्जेक्ट है जो हम सबके दिमाग में आता है, यू नो एनीवे हम इतना डिप्रेशन में हो जाते हैं। मैं बहुत प्राउडली कहता हूँ कि हमारी जो लोग ऐसे आई एम अ बाइपोलर, ओके आई एम अ बाइपोलर एंड लोग सोचते हैं व्हाट इज बाइपोलैरिटी ऑल अबाउट, इस लोग से कहते हैं कि बट पीपल डोंट नो इट्स अ मूड डिसऑर्डर, इट डजंट मीन। तो हर इंसान को उनकी खुशी पता है कि उनकी खुशी क्या है, उनका गम क्या है। अगर आप अपनी खुशियों को डिस्कवर कर ले कि आपको किसमें सपोर्ट मिलता है, तो आज इन सोसाइटी नाम का वर्ड आपके दिमाग पर अपने जहन में नहीं आएगा। तो मैं सलमा को बुलाना चाहूंगा। सलमा, आई वुड लाइक यू टू कम ओवर हियर, यू आर बोल्ड, यू आर ब्यूटीफुल, आप बहुत खूबसूरत हैं, आपको भगवान ने बहुत खूबसूरत बनाया है। तो थोड़ा आपकी जर्नी का हमने देखी वहाँ पे, जो आपने बोला अपने बारे में, मे बी मेरे को पता है जिस शहर से आप आती हैं, मैं भी पैदा मैं इलाहाबाद में हुआ हूँ, brought up in Missouri, I'm from a very rich, like I said, from background. I understand just family को आप लगा आपके बहुत difficult होगा अपने parents को convince करना, आप थोड़ा सा brief में अपनी journey के बारे में बताइए हमको, और क्या महसूस किया आपने जब आपने सफेद देखी, संदीप सर ने इतना ब्यूटीफुल सब्जेक्ट बताया, अपने जर्नी को दे आपका अभी के साथ कैसा रहा, कैसे क्योंकि इट्स वेरी टफ टू टॉक अबाउट योर पर्सनल लाइफ थ्रू सम स्ट्रेंजर, बट आपने बहुत बोल्डली से बात किया, वी लाइक टू नो फ्रॉम यू। पहले तो मैं सभी मीडिया बंधु का मैं बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ, यहाँ पे प्लीज कंट्रीज में आए हुए सभी व्यक्ति का मैं नमस्कार करती हूँ, कम्युनिटी का और संचालक मौले का धन्यवाद करती हूँ। देखिए सफेद मूवी जब से मैं बनारस से जब तक चली तब से मैं मेरे चेहरे पर मुस्कुराहटी नहीं, हम लोग तीन चार एक ग्रुप में सारे लोग मांगते मांगते एक घाट किनारे पहुंचे थोड़ा सा सुकून लेने के लिए, कुछ जीवन उपार्जन के लिए हम लोग घाट में मांगने जाते हैं। उसी पीरियड में मुझे ये संदीप जी बैठे मिले, संदीप जी बैठे थे और मैंने कहा दो ना बाबू जी काशी में आए हो, बाबा की नगरी में आए हो, दो ना। तो मुझे उन्होंने कुछ सेकंड तक उनको मैंने देखा, उन्होंने हमको देख रहे तो उन्होंने बैठाया और इज्जत बहुत रिस्पेक्ट से बैठाया, उससे बातें की, मेरी सोच अपनी सोच को मिलाया कि हाँ अलग नहीं है। तो उन्होंने कहा एक मूवी बनाए क्या, ठीक है। तो फिर एक साल बाद मैं अभय से मिली, अभय से बोली मिली, अभय से बात किया, उस पीरियड के दौरान एक साल बाद शमीर जी मिले मुझे, ने कहा कि हम आपके पास एक डॉक्यूमेंट्री शूट करना चाहते हैं, क्या आपकी परमिशन है? हमने कहा बिल्कुल हम डॉक्यूमेंट्री शूट कर सकते हैं। जिस फैमिली का साथ नहीं मिला, जो माँ बाप हमारे साथ नहीं रह पाए, जो हमारा समाज हमारे साथ नहीं है, वो व्यक्ति एक मोबाइल हाथ में लेके कैमरा हाथ में लेके हमारी डॉक्यूमेंट्री शूट कर रहा है, ये बहुत बड़ी बात है हमारे लिए, बहुत गर्व की बात है। अरे अभी मेरे सर की छत नहीं है, मेरे पाँव में ठीक से चप्पल नहीं है, मेरी माँ नहीं है, मेरा फादर हो गया मेरा फादर नहीं है। इन्होंने जाने की कोशिश की और सबसे ज्यादा मुझे यकीन नहीं था कि डॉक्यूमेंट्री शूट करेंगे तो अभय कर पाएगा, नामुमकिन था।
क्या भी कुछ भी कर पाएगा, ट्रांजिट की रोल कर पाएगा, वो नहीं कर पाएगा। वो पेंडा, वो समाज कहाँ है? इनसे पेंडा लीजिए, संदीप से ऐसे पेंडा लीजिए, वो ऐसी व्यक्ति है। अरे हमें कोई नहीं पूछने आता है, हमको संदीप से पूछने आए, मूवी बनाने आए, कभी दोस्त फैमिली के साथ कभी नहीं बैठे, कभी हंसा बोला नहीं, और इनके साथ इसने एक फैमिली जैसा महसूस हुआ, एक दोस्त जैसा हम फील कर पाए कि प्रेम ये लोग दे रहे हैं, मोहब्बत से बात कर रहे हैं हमसे, हमारे साथ साथ चल रहे हैं। हमें तो सबने आधा छोड़ दिया, भगवान ने आधा छोड़ा, माता ने आधा छोड़ा, फादर ने आधा छोड़ा, समाज ने आधा छोड़ा, हमें कौन पूरा करेगा? मगर एक आस, एक प्रेरणा मिल गई सफेद से कि हम पूरे हो सकते हैं, पूरी हो जाएंगे। जब से मैंने मूवी देखा ना, अरे हिचड़ा है, छक्का है, मां को है, ये रियली समाज में चीजें हैं, हम कैसे जी पाएंगे, कैसे जीवन गुजारेंगे? दिन की उजाला में घूमते हैं, रात के अंधेरे में हम सोते नहीं, हमें नींद नहीं आती है, हमें रोना पड़ता है वो माँ के साये के, आंचल मुझे भी याद आते हैं, मेरी माँ की, माँ मुझे खाना दो, खुद को माँ बनना पड़ता है, खुद को फादर बनना पड़ता है, खुद को दोस्त बनना पड़ता है। मगर मेरे लिए संदीप सर भगवान से कम नहीं है, मेरे लिए अभय, मेरे लिए समीर, मेरे लिए मीरा, मेरे लिए बरखा, ये बहुत है। एक याद, क्या मेरे आंसू सूख गए हैं रोते रोते, रात के अंधेरे में रोना, दिन के उजाले में चलना, शर्मा, अब लगता है कि कब वो आज वो जिंदगी कब मिलेगी, हम कहाँ रहेंगे? उन्होंने देखा होगा मेरा घर, देखा होगा इन्होंने मेरी फैमिली देखी, मेरी फैमिली भी नहीं, मैं अकेली हूँ, उन्होंने संदीप सर ने ये फील नहीं दिया बिल्कुल कि तुम अकेले हो। उन्होंने कहा कि हम फिल्म इंडस्ट्री के लोग आपके साथ हैं। मैं फिल्म इंडस्ट्री का, मैं सफ़ेद का, मैं बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ, शुक्रिया अदा करती हूँ, ऐसा बदला मुझे कभी नहीं, मैंने जीवन में नहीं देखा। अरे हमसे दुआएं मांगने आता, हमसे पूछते थोड़ी हो कि कैसे खाते हो, कैसे जीते हो, कैसे रहते हो, हमसे कभी नहीं पूछा आपको खाना मिला या नहीं मिला, घर के बाहर मांगने गए तो अरे चलना आगे चलना जाना, क्या मांगने आ जाते हो, हम आपसे बाबूजी क्या मांग लेते हैं, जिंदगी की एक भूख है कि हमें खाना मिल पाएगा, हमें कपड़ा मिल पाएगा, हम सामान्य जी पाएंगे, भारत से जुड़ पाएंगे, क्वालिटी हमें आएगी, हम कहीं जा सकते हैं, हम कहीं आ सकते हैं, जैसे आपको आज़ादी है, एक लड़की लड़के के कपड़े पहन सकती हूँ, मैं क्यों नहीं पहन सकती, मैं क्यों नहीं फैमिली में रह सकती, एक लड़की कपड़े पहन सकती हूँ, मैं क्यों नहीं जी सकती। बहुत कष्टदायक है, मैं सभी देशवासियों से कहता हूँ बहुत कष्टदायक, संदीप सर बहुत हमारे लिए बहुत संदीप सर का मैं गर्व है, उनका एहसान, उनकी चीज़ें, मैं ये अपने लोग भूल पाएंगे। So beautiful, संदीप सर अब है, और हमारे मीरा, समीर, लोगों ने जो किया है ना हमारे लिए बहुत किया है, बहुत प्रेरणादायक है, बहुत। मैं सारे देशवासियों से कहती हूँ, ये सफ़ेद से और संदीप सर से और मीरा अब है और समीर से सीखिए आप लोग, ये है मूवी, ये है फिल्म, ये है इंडस्ट्री, सच्चाई सामने के लिए, हम अधूरे हैं, हमें पूरा कर दीजिए, हम आपसे पूरा अपने करने के लिए आपसे प्रेरणा हो, मैं आपसे लेना चाहती हूँ, बहुत दुख दुखी हूँ, मैं अधूरी हूँ, बहुत अधूरी हूँ, नहीं मिला कहीं छत, नहीं मिली कहीं जगह, एक सफ़ेद ही है कि जो हमको एक जगह दे सके, एक छत दे सके, और ऐसे 20 आएगी
सभी देशवासियों से कहते हैं इसको फॉलो करें, इसको देखें एक बार, देखें इसे प्रेरणा लें कि कैसे जीते हम, कैसे रहते हैं, कैसे चक्का ढीला कहा जाता है कि जीवन सच्चा ना मर जाना ही अच्छा नहीं जीवन अपने मिला ना तो कभी नहीं मिले. Thank you very much for this overwhelming, very emotional speech, darling. May Lord Krishna bless you. You are a very strong person. According to me, ये छक्का हिजड़ा कि ये तो बचपन से हम लोग सुनते आ रहे हैं, but you know, technically मैंने इसको तो अपने jewels बनाया है, you know, जब तो सड़क पे. बस मैं ये सोचता हूँ, मेरा ये मानना है कि अगर social media में जो आप बहुत strong है, अगर आपको कोई गंदा कमेंट कर रहा है, you know, a lot of people we are to say, you should delete the dirty comments and all. मैं कभी को delete नहीं करता, because मैं ये सोचता हूँ कि अगर किसी ने एक मैसेज टैग किया है गंदा, तो उसने अपने आप को अपने जीवन के 60 सेकेंड्स दिए, तो आप उसके लाइफ में कितने इम्पोर्टेंट हो. तो हर नेगेटिव चीज को अगर आप पॉजिटिव वे में लेते हो, यू नो, life is very beautiful, darling. You know, you don't need to shed these tears. You are beautiful. God has made you perfect. हम जानते हैं यहाँ पे जितने लोग यहाँ पे बैठे हैं, इन सब की एक एक कहानी है, मेरी कहानी है, तुम्हारी कहानी है, हम सब की कहानी है. ओके, और स्ट्रेंथ हम जो जैसे हम एलजीबीटी कम्युनिटी की बात करते हैं, अगर हमारी स्ट्रेंथ है, हमारे हम अपनी खुद ताकत है. ओके, सो For me, respect is not demanded, is commanded. So, उस पे मैं कहना चाहूँगा that you are very beautiful, you are very inspirational. Maybe you know you were raised into a city where acceptance was a little slow, but we are getting there. आप ही मेरे को 377 की बात कर रही थी ना, like section, ये भी है, हट रहा है, it's just beautiful. For you were born naked, you will die naked. You know, he was talking about his ex-boyfriend. You know, we all have got our affairs and all. But I think you have to एक इंसान जो हमारी जिंदगी में आता है, वो एक इंस्पिरेशन, एक सीख दे के जाता है. जैसे लोग कहते हैं उसने मेरे को यूज कर लिया. फॉर मी, कोई किसी को यूज नहीं कर सकता. हम अलाउ करते हैं लोग हमें यूज करें, ये मेरा मानना है. सो सलमा, आई नो दैट यू नॉट शेड योर टीयर्स मोर नाउ. मैं जब जब सफेद को देखती हूँ ना, तब तब रोती हूँ. मुझे वो जिंदगी की याद, मेरी स्टोरी याद आती है. ऐसे ही दिन गुजरे थे, ऐसे ही रात गुजरी, ऐसे दिन गुजरे. सर पे नहीं, मैंने सर पल्लू किया जगह, अगर से कफन लग जाता तो मेरे लिए बहुत अच्छा. मगर सभी ने बोले सफेद बहुत एक प्रेरणा समाज को दी है, सफेद से ये प्रेरणा हासिल करें. आप लोग आप सब से ही निवेदन है, संदीप सर का बहुत बहुत धन्यवाद. मैं दिल से समुदाय की तरफ से बहुत बड़ी क्वेश्चन. हर ट्रांसजेंडर के लाइफ में जो लव का मतलब होता है, LOVE, हर ट्रांसजेंडर के मैं समझ जान दीजिएगा यहाँ पे, हर ट्रांसजेंडर के लाइफ में जो लव का मतलब होता है, L stand for land of sorrows, O stand for ocean of tears, V stand for value of death, E stand for end of life. You know, for us love is all about that. So in that note, you know, मैं थोड़ा माहौल को हल्का करना चाहूँगा यहाँ पे, और मैं इस को-प्रोड्यूसर जो है हमारे मिस्टर जफर मेहंदी जी, यहाँ पे हैं जफर जी, हैं मेरे जी. जफर जी ने बहुत काम किया है तनपद अलीगढ़, इतनी सारी सरब जी, सारे मूवी को संजीव जी के साथ को प्रोड्यूस किया है. बड़े सी के आई थिंक वन टॉयलेट. Also now I would like to call the main part of the movie, just ne hamare dilon ko chua hai, I think the editing is something which is very important of anything what we do. I would like to call Rahul Raniwal over here. Rahul, where are you? And along with that, the associate director Mansi. Where is Mansi? Rahul ji, please say something. क्या बोलूँ, बस के बाद संदीप सर को थैंक यू बोलना चाहूँगा, थैंक यू बोलना चाहूँगा. Mansi, would like to start with, you know, just to add you were being a strength of the Safed, you know. What was your being journey? How did you feel after seeing the movie? I don't know, I mean, Safed has been the only learning institution for me ever.
sir has been the only teacher in my life that I would take something from or do something, it will always have his part. So, and yeah, Safed is, I think I was destined to do it. It was my destiny to be a part of it. I'm so grateful, I can't even tell you. It's been a journey. And I'm so happy the film is out finally, because not just me, the team has done tirelessly work. And it's been 2 years of roller coaster ride. I'm really, really happy to be a small part of it. And we'll see that. I think now Meera has really gathered all her strength and energies and persona with beauty. I think she's ready to face my strong questions to Meera. Safed has been a very, very difficult subject, and playing a role, what you played over there was not, I'm sure it was not a cakewalk for you, but you have to tell your experience, your mood, your, how did you like, you know, transform yourself into a video, and though it was a lot of script must be coming to you and you must be refusing a lot of script, why Safed? Rohit, first of all, thank you for supporting our film so much on social media. You've been a constant support for us. Safed, मुझे लगता है कुछ ऐसा करना चाहिए जिसको देख के मजा आए, जिसको करके मजा आए. I always feel like that. And you know, I feel that cinema is such a powerful medium to say something, to give something, so that people get influenced. That Salman Khan does Tere Naam, the whole world does that hairstyle, and you know, they start wanting that. When Shah Rukh Khan wears a jacket, the whole world goes and buys the same kind of jacket. So cinema is that medium. So India has so many untold true stories that needs to be told, and people like Sandeep are very good. So yeah, so when that script came to me, I was taken aback, I was shocked, I was silent for a very long time, because I could not believe what I just read. And for me, there was not even an iota of doubt in my mind that I don't want to do it, because I knew the message the film was saying. So I wanted to do it, but the only concern was, will I be able to do justice to this role? Because it was something that I had not come across, or I had not seen a widow like that. But Sandeep had a conviction, was strong. He had a very strong conviction. He just told me that you agree and Kali is my responsibility. I agreed and Kali was Sandeep's responsibility. It took me days when I started shooting to get into the soul of Kali, because she has a very complicated soul. When you go at a very young age, when you go through something so painful, I didn't know how to show that on screen. Because pain dikhana bahut mushkil hai. So that was the only difficulty I had doing Kali. And Sandeep helped me. I just held his hand and I just sailed through, because he exactly knew what he wanted. And you know, Rohit, when you meet people like Salman, a lot of people like Salman on the set in Banaras. They are not here. I wish वो लोग भी यहाँ पे होते. जब तुम इनकी स्टोरी सुनते हो ना, तो तुम्हारे अंदर एक और कॉन्फिडेंस आ जाता है कि हमें करना है, हमें अच्छा करना है, और कोई करे ना करे उससे फर्क नहीं पड़ता, but we want to do it. And that's the zeal I got when I met Salman and everybody in Banaras, that I want to do it and I want to do it with full conviction. Now, I don't know if I did justice or not, but I'll try my best. तो मैं इसमें एक बात बोलूंगा, जो तुम अधूरी अधूरी बातें करती हो उसे संदीप पूरा कर देता होगा. So I understand this. I understand the whole journey what you all must have gone through. And in this world of man and beast, I think few people love the least. People call them rough and wild. At times they feel like an unwanted child. People seem to detest them, hate them, and despite Kishori, Meeta, and Shraddha. The strength behind Safed
I think so. Each and every woman must be having this dream. Please, आप लोग यहाँ पे आएं और इनका बहुत ताने के साथ आप इनका स्वागत करिए. अम्मा प्लीज आइए. आपने पिक्चर देखी? मूवी नहीं देखी है अभी तक. थोड़ा सा आप बहुत हमको विस्तार बताएंगे आप सबकी जर्नी, क्योंकि जिस तरह से आप अपनी जर्नी रही है अपनी लाइफ में, आप उन्हें किस तरह से आप बिलोंग करते हैं और क्या क्या आपने सहा है समाज में, थोड़ा हमारे मीडिया वालों का बताएं. हेलो हेलो, मैं मुंबई से हूँ और जब मैं पढ़ती थी तो कैसे भी दसवीं निकाली 1990 में. और मुझे उस पीरियड के पहले जब मैं प्राइमरी स्कूल और फिर बोलते हिंदी है बोलते हमारा प्राथमिक माध्यमिक फिर उच्च शाला ऐसे बोलते हैं, तो फर्स्ट स्टैंडर्ड से सेवन स्टैंडर्ड तक कभी जो जर्नी में मेरी क्या पढ़ी मुझे पता ही नहीं था. लेकिन वहाँ पे जो टीचर्स थे और जो बच्चे लोग थे वो हमारे साथ में मतलब बहुत इंफ्लुएंस भी करते थे उस टाइम पे कि ये कैसी बात करता है या लड़की जैसे रहता है ऐसा वैसा. तो उस टाइम पे जो किशोरी अवस्था रहती है उस टाइम पे हमको कुछ समझा ही नहीं कि हमको ऐसे क्यों बोल रहे हैं. तो फिर उसके बाद में आठवीं कहीं जब मैं एट स्टैंडर्ड में आई प्राथमिक माध्यम से माध्यमिक मीडियम में आई तो वहाँ पे भी मतलब सारे अलग अलग लोग सब आए स्कूल में. तो वहाँ पे भी मेरी जर्नी ऐसी हो गई कि मतलब मैं पढ़ के टीचर बनने वाली थी, मुझे टीचर बनना था, मुझे बात करना बहुत अच्छा लगता है. तो सबका हॉबी ये था कि मतलब मैं टीचर बनूँ. तो लेकिन वो कहें ना कि दसवीं कैसा कैसा लोगों की गर्मी छोटे पढ़ते हैं दसवीं. ये जो मैंने ये भेस बदला है, ये जो भेस है मेरा, ये मैंने मेरी बम्बई में पैदा से मेरी बम्बई में पढ़ाई मेरी बम्बई में और मेरी जो समाज से भी बम्बई में ही मैं कहीं अलग देश से मैं मैंने बॉम्बे का ही बात अच्छा फिर भी पढ़ के मैं आज इस स्तर पर जो भी हूँ तो मैं अपने इनर कराने से हूँ. और 1990 जब मैं टेंथ करी उसके बाद में मेरा सफर चालू हो गया. बाकी मेरी कर लेकिन बाकी में मैं जब किन्नौर में मैं जब दसवीं में थी 1990 में तब मैं किन्नौर के साथ में जुड़ने के बाद में मुझे पता चला कि ये समाज हमारा नहीं है, हमें कहीं जाना है उससे जगह. और फिर 12th करी कॉलेज में तो वहाँ पे मुझे लड़के कैसे पार्टी करते थे कुछ कुछ डॉक्टर सब बोलते थे. तो फिर मैंने बोला कि नहीं अगर मैं टीचर भी बनूँ तो मेरा लाइफ सीरियल रहेगा मुझे नहीं बन क्योंकि उस टाइम पर कोई मार्गदर्शन देने वाला ही कोई नहीं. तो फिर मैं 1990 में मेरी ही पढ़ी और तब से मैं किन्नर समाज में ही हूँ और मैं मेरी लाइफ के अंदर बहुत खुश हूँ. मुझे लोगों ने नाकारा कराया जो भी कुछ किया लेकिन मैं आज सक्षम हूँ अपनी जगह पर. मैं सोशल मीडिया में काम करती हूँ किन्नर में एक सामाजिक संस्था बोल के एक हमारी नाटकों पर संस्था है वहाँ पर सलमा मैम हमारी मैम है और मैं तो सलमा मैडम जो हमारी गुरु भी है हमारी मोटिवेशन भी है आपको मतलब जो भी कुछ होती है. आज डॉक्टर में इतना हम लोग सब जो सब किन्नर में जो स्लम एरिया में रहते हैं उनको घर के किया देते लोगों ने उनके घर से भी निकाल दिया. ये सब हमने झेला है कोविड पीरियड में हमें को बहुत तकलीफ हुआ. तो जो भी आपको राशन प्रोवाइड हुआ जो भी एक्सपाइजर जो भी हमको किन्नर माने दिया उसके सपोर्टिंग के से हम लोग कुछ नहीं है. और थैंक यू हम लोग फॉर क्योंकि आपने हमको यहाँ बुलाया. ये जो किन्नर की जो सफ़ेद है ये सफ़ेद ऐसा होता है कि कोई भी कलर हो ना उसके ऊपर अगर कुछ गिर भी गया था तो वो दिखा नहीं जाता है लेकिन सफ़ेद पे अगर कोई चीज़ गिर गई तो वो दाग लग जाता है. थैंक यू सो मच. आप सब हमारे एक इंस्पिरेशन हो. थैंक यू आप यहाँ पे आए हमको अपना थोड़ा जर्नी बताया. थैंक यू सर ऑल द वे फ्रॉम वाराणसी एंड स्पीकिंग योर हार्ट आउट यू नो. तो लेडीज एंड जेंटलमैन ये है आपके लिए सफ़ेद. ये भावना हमारे दिल की ये भावना इन सब की मैं आप सबको तहे दिल से मीडिया वालों का थैंक यू बोलता हूँ. यस यू यू वांट टू टॉक. Yeah, so I would like to first thanks all of you, Samir ji, जिन्होंने आप इनवाइट किया है हमें. और आई स्पेशली थैंक्स टू सलमा मीन्स शी इज़ माई फ्रेंड एंड आई एम वेरी प्राउड दैट शी वॉज इन अ बैक स्टेज टू
teach Chandni's roles to Abhay. So I would like to just thankful all of you, all the team. So I especially, my name is Nilofer, and I have been working with the Hamsafar Trust, which is a very big organization in this India, and this has been working for around 30 years. So I especially has been working for special transgender person for Pan India. So I have been conducting a lot of activities just like conducting sexuality and gender sensitization event with corporate sectors as well as government officials, schools, colleges. But actually people have a lot of misunderstanding, misconceptions over there. So we need to awareness people, sensitization as well as this type of the documentary. And yeah, in fine day that yeah, we will get that much success when people will get aware about the transgender person, Hijra culture and all these things. So thank you all of you. Thank you so much. At the end, I would like to conclude. I would like to thank Sandeep Ji for having us over here. And at the end, I would like to conclude to give to the world the best you have. And always remember the best will always come back to you. And then I'm signing off to you, Rohit Varma. Thank you. Thank you. Thank you. First of all, सारे टीम को congratulations. आपने जो मेहनत की है वो दिखता है और काम दिखता है, सही है. तो आप क्या कहना चाहेंगे सर, जिन्होंने डॉक्यूमेंट्री जिनका जो रोल दिखाया आपने स्मॉल स्क्रीन, जो केमिस्ट्री कितना डिफिकल्ट था, क्योंकि किसी के रियल लाइफ को आप ऑन स्क्रीन दर्शा रहे हैं और ऑडियंस के साथ कनेक्ट करना, स्पेशली आपके जनरेशन को जो मैसेज दे रहे हैं, आप क्या कहना चाहेंगे? देखिए, आई थिंक ये सब जैसी जो अपॉर्चुनिटी है वो सिर्फ फिल्म ही नहीं है, वो एक ब्लेसिंग होती है जो किसी एक्टर की लाइफ में उसको मिलती है. और मुझे इतनी यंग एज पे, और मेरे लिए बहुत खुशनसीबी की बात है कि मैं शुरू कर पा रहा हूँ, कि मैं आई बिलोंग फ्रॉम बाहर से कोई भी इंसान, कोई भी आउटसाइडर एक्टर बनने के लिए आता है तो उसको एक इच्छा ज़रूर होती है कि वो एक हीरोइक फिल्म. और मुझे नहीं लगता मुझे इससे ज़्यादा हीरोइक फिल्म कोई मिल भी सकती थी, और शायद बनी भी होती, क्योंकि डेफिनेशन एक्चुअली सबकी अलग होती है कि किसके लिए क्या हीरोइक है, किसके लिए नहीं. बट मेरे लिए रिप्रेजेंटिंग कम्युनिटी ट्रांसजेंडर्स एंड आई बिकम वन विद द हेल्प ऑफ सलमा, because she had to be in the way I walked and हम लोगों ने साथ में गाना था. सफेद ने मेरे को सिर्फ एक्टिंग किया, अप्रिसिएशन ही नहीं, मेरे लिए इस फ्रेंड भी रही है सलमा के नाम. और आई थिंक मैं ब्लेसिंग को लेके हमेशा मिल गया. मैम, जैसे कि आपका जो किरदार हम देखते हैं तो ये कैरेक्टर काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और मतलब बहुत सेंसिटिव भी है, इस कैरेक्टर में क्या ऐसी डिफिकल्टीज, क्योंकि रियल लाइफ बेस्ड आप बना रहे हैं भी स्टोरी, और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये होता है कि ऑडियंस के साथ कनेक्ट करना, उन्हें एक मैसेज देना. तो वॉट यू फील वेरी डिफिकल्ट और चैलेंजिंग फॉर यू? कहानी के लिए आगे सबसे चैलेंजिंग चीज़ है कि मैं स्टीरियोटाइपिकल रोल नहीं था, और मैं एक स्टीरियोटाइपिकल हीरोइन का किरदार नहीं निभा रही थी, और मेरे पास इतनी काली जैसी रेफरेंस पॉइंट भी नहीं, कोई ऐसी यंग विधवा जो मेरे आस पास रहती हो, बिकॉज विधवा का कॉन्सेप्ट हमारे देश में स्पेशली मेट्रोपॉलिटन सिटी और कोई विधवा नहीं होता है, कोई छाया हो जाती है. बट अभी भी छोटे शहरों में जाओ तो ऐसी घटनाएँ हैं जो मैं पर्सनली हूँ जाती हूँ. मेरे लिए थी कि एक यंग विडो का पेन कैसे दिखाऊँ, और एक यंग विडो कैसे वो सोचती है, और कैसे जिंदगी जीने में मजबूर कैसे हो जाती है, वो एक्सेप्ट कैसे करती है कि अगर मेरा पति मर गया तो मैं कैसे जिंदगी जीऊँ जिसमें कोई रंग ना, जो सफ़ेद हो, जो जिसमें जिससे तुम्हारे से जिसको तुम कहते हो एक लाइफ, वो लाइफ छिन छिन जाए. तो मेरे लिए सबसे डिफिकल्ट चीज़ होती है उस पेज को कैसे पोर्ट्रे करूँ,
काफ़ी दिनों तक कर नहीं पाई क्योंकि पता ही नहीं था, आई वॉज नॉट अवेयर ऑफ दैट वे एंड वही एक बहुत ही डायरेक्टर, एक बहुत ही सुशील डायरेक्टर वहाँ पे था, वहाँ पे संदीप ने इतना अच्छा रिसर्च किया कि ही लिटरली हेल्ड माय हैंड एंड ही एवरीवेयर वेयर आई वाज फॉल्टरिंग, एवरीवेयर वेयर आई वाज बिकमिंग मीरा व्हेन आई वाज सपोज्ड टू बिकम गांधी, ही वाज शोइंग द वे टू मूव फॉरवर्ड. सो आई थिंक दिस वाज द मोस्ट चैलेंजिंग पार्ट. आपसे पूछना चाहूँ कि आपकी जो लाइफ शुरुआत से लेकर के वो हमारे समाज इतनी कड़वी चीज़ें बोलती है वो सुन सुन के आप अभी इतने जर्नी आपने जो सफ़र तय करके आ रही है, आपको जब पता चला आपके डॉक्यूमेंट्री होने जा रही है संदीप सही का जिस तरीके से उन्होंने आपकी स्टोरी को सबके सामने रखा है, तो आपको क्या लगता है आज समाज को चीज़ देख के कुछ अपने अंदर सुधार करेगी या वैसे ही उनका जैसे पहले बर्ताव है अभी भी वैसे ही? मैंने ये कहा है कि जैसे समाज इतनी सारी चीज़ें बोलती है उनकी मूवी की, तो आपको क्या लगता है ऑडियंस इस चीज़ को देख के अपनी सोच को बदलेगी क्या? मैं पूरे भारतवर्ष के लोगों से कहता हूँ बिल्कुल बदलेंगे, नज़रिया बदलेंगे, सोच बदलेंगे, फैमिली अपनी सोच को बदलेगी, मेरा भाई, मेरा बहन, मेरी जितनी भी फैमिली के रिलेशन हो सब बदलेंगे, मगर सफ़ेद के माध्यम से, सफ़ेद बिल्कुल सफ़ेद, एक विधवा के जीवन में जैसा सफ़ेद रंग होता है ना वैसे हमारे लिए भी ज़िंदगी सफ़ेद हो जाती है, तो कहीं ना कहीं हम बहुत पिछड़े थे, दबे पिछड़े थे, संदीप सर ने वो दबे कुचड़ों को उठाने की कोशिश की है, जैसे कि मेरे साथ कोई बैठता नहीं मेरे साथ दोस्ती में इस तरीके से, जैसे आज मीरा मेरे साथ बैठी है इस कॉन्फ्रेंस में, जैसे समीर बैठे हैं, ऐसा कोई समाज का व्यक्ति नहीं कि जो मेरे साथ बैठता हो, मैं इनका बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ कि मेरे साथ समीर मेरी डॉक्यूमेंट्री शूट करने के लिए आया, मैं उसका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ, इससे तो एक क्वालिटी आएगी, अब है मेरे को देख के सीख रहा है, मेरा मेरे साथ बैठ के मेरे साथ दोस्ती है, बातचीत कर रही है, ये क्वालिटी है, ये मुख्य धारा में जुड़ने की एक जरिया है, ये समाज को एक मुख्य धारा से ले जाने का एक रास्ता है, सफ़ेद ही एक मुख्य धारा में ले जाने का रास्ता, सफ़ेद रियल दिखा रही चीज़ें दिखा रही है कि हमारे साथ होता क्या है, कैसा हो रहा है, वैसा वो दिख रहा है, हमें सबने आधा छोड़ दिया, भगवान ने आधा छोड़ा, माँ ने जो जन्म जो 9 महीने पेट में रखी जो जन्म देती है उसने आधा छोड़ दिया, जो पिता जो अपने रिलेशन से मुझे पैदा करता है वो पिता छोड़ देता है, वो फैमिली छोड़ देती है, उस समाज को हम क्या कहें, वो समाज को कैसे कहें, वो समाज को कैसे दर्शाएं, वो समाज को कैसे हम बताएं, यही एक माध्यम है सफ़ेद जिसको हम बता सकते हैं, हमारे पास एक हमारे बड़े से बड़े एग्जाम्पल हमारे साथ संदीप सर, समीर, बरखा, हमारे साथ अभय, मीरा, ये है सबसे बड़ा एग्जाम्पल, इससे देख के पूरे देश को सीखना चाहिए, सोच और नज़रिया अपने बदल दे, हमें तो रास्ता चलते हिचड़ा छक्का गुड़ है रे मामू है ऐसे वैसे, हमें अलग अलग नज़र चुके हैं, और अब क्या होगा मेरे जीवन का कैसे हो, हम चाहते हैं कि जो सफ़ेद जो मूवी आई है उसको ज़्यादा से ज़्यादा देखें, उसको समझें, उस डॉक्यूमेंट्री में आप समझें, आप मूवी देख के आगे ना बढ़ा दें कि यार ये हज़ार रुपया आती है भैया, नहीं उसको सोचे तभी क्वालिटी होगी, चाहते कि हमारे ट्रांसजेंडर आत्मनिर्भर बने, और जब कुछ आधा आधा है ना तो सफेद पूरा कर दी। समीर मेरा सवाल आपसे है, हमारे सबसे पहले तो ये मेरी डेब्यू डॉक्यूमेंट्री, कोई भी सबसे पहले इट्स माय फर्स्ट जॉब एंड आई वॉन्टेड दिस माई फर्स्ट जॉब बिकॉज या लोग डायरेक्टर्स जब बनना सोचते हैं, मैं भी डायरेक्टर या एक्टर बनूँगा तो मैं या तो किसी बड़े प्रोडक्शन हाउस के साथ आना चाहूँगा या मैं किसी बड़े एक्टर के साथ आना चाहूँगा, पर मेरे लिए ये डॉक्यूमेंट्री इम्पोर्टेंट इसलिए थी क्योंकि मैं किसी रियल इंसान के साथ आना चाहूँगा, और शायद हम चारों में से या हम जहाँ अभी यहाँ पर हम जितने लोग बैठे हैं हम सब में सबसे ज़्यादा रियल ये, तो उससे ज़्यादा और मैं क्या करूँगा, मैं मुझे इंस्पायर ज़्यादा किया, शायद मेरे में इतनी हिम्मत नहीं हो, किसी दिन अगर मुझे ऐसा बनना हो तो मैं बन के बैठ सकूँ, मेरे में वो हिम्मत नहीं है, पर वो उनमें हिम्मत,
वो हम सबको यहाँ पे इंस्पायर करें, वो मुझे इंस्पायर कि यार जब वो इंसान खुद को संभाल के चार लोगों चार कैमरे के सामने बैठा तो हम तो यार बहुत नॉर्मल है, हम अपनी बात क्यों नहीं कर सकते, हम उनकी बात क्यों नहीं कर सकते। बस यही एक रीज़न था डॉक्यूमेंट्री बनाने का, और मैं बस चाहता था कि उन लोगों की आवाज़ आप लोगों तक पहुँचे। फिल्म अ वेरी ईजी मीडियम टू ट्रांसलेट बॉडी टू से आई यूज इट। सर इसका तो बहुत सारे पिक्चर बनाए हैं, फिर अक्षय कुमार से लेकर बहुत सारे लोग किरदार निभाए हैं, इस पिक्चर में मतलब बेहतर हो कुछ अच्छा है लोग उजागर करें, आप उसको कॉन्सेप्ट का बात दिमाग में कॉन्सेप्ट फिर से बनाए थे पिक्चर बनाने के लिए। सर कॉन्सेप्ट वो होता है ना जो आप सोचते हो आप फिक्शनलाइज करते हो, पर जो रियल आप उसको सोचोगे क्या। ये मेरे लिए बहुत ईजी था मैं, क्योंकि मेरे सामने पूरा पूरा एक कैरेक्टर एक इंसान एक उसकी पूरी लाइफ कहानी थी, मुझे बस रिकॉर्ड करना, तो इस चीज़ का हीरो या इस चीज़ की क्रेडिबिलिटी मेरी है ही नहीं, इस चीज़ की क्रेडिबिलिटी इस चीज़ का सारा क्रेडिट सब और सब सलमान का कि उसने अपनी लाइफ मुझे, मैं हमेशा शायद थैंकफुल रहूँगा सलमान को, सलमान को लेकर कि यार उसने अपनी ज़िंदगी मुझे दे दी एज अ न्यू कमर। जी सर क्या प्ले कर रहे हैं आप अपने बारे बताएं। सर मैं बहुत लकी हूँ जो अपने पहले ही रोल में ट्रांसजेंडर का किरदार मैंने बनाया, बिकॉज बाकी सब चीज़ों के बारे में बहुत बोला जाता है सर, लेकिन बहुत ऐसी एक कम्युनिटी है जिसके बारे में लोग बोलना तो दूर देखना भी पसंद नहीं करते, बात करना पसंद करते, और मैं जैसा अभी बोल भी रहा था आई थिंक ये सभी फिल्म ही नहीं है मेरे लिए बहुत ब्लेसिंग की चीज़ है, बिकॉज कोई इंसान अगर अपना दुख शेयर करता है तो वो एक बहुत ही दिल से आती है वो चीज़, क्योंकि सुख के शब्द शेयर होता है, एक दुख की बात होती है जब कोई बड़ी बात होती है कि कोई अपना दुख शेयर करता है, आई थिंक मेरे लिए वो एक और रिस्पॉन्सिबिलिटी जो मेरे लिए जुड़ गई थी, और अगर आप इस टाइम में 21st सेंचुरी में इस समाज में रहते हुए अगर आप किसी ऐसे कम्युनिटी का आवाज़ बन सकते हो जिसके बारे में कोई बात नहीं करता तो उससे बड़ी ब्लेसिंग तो कोई नहीं कर सकता, वही है समाज में जो बैलेंस करने की कोशिश में तो जब आपने इनकी लाइफ सुनी ऐसे आपने कहा कि काफ़ी मोटिवेशन मिलता है हमको, क्योंकि हम एज ए नॉर्मल इंसान हम काफ़ी डिप्रेशन एंग्जाइटी काफ़ी स्ट्रेस ले सकते लाइफ में, तो यस मोस्ट ऑफ नॉर्मल जो मैडम थोड़ा लाउड थोड़ा प्लीज, बहुत सिंपल है, जो ऐसी नौबत ही नहीं आनी चाहिए कि हमें ऐसी मूवी करनी चाहिए और मैसेज देना चाहिए, ये नौबत नहीं आनी चाहिए, अब ये नौबत आई हुई है बिकॉज हमारा समाज हमारी सोसाइटी आई कैन नॉट से द एंटायर वर्ल्ड हैज़ बिकम सो डर्टी, मेरे को सच में घिन आती है जब मैं सोचती हूँ कि हमने एक सोसाइटी ऑफ पीपल को ऐसे जीने के लिए मजबूर कर दिया, वाई आर वी जजिंग देम सो मच, वाई आर वी नॉट लेटिंग देम लिव अ नॉर्मल लाइफ, व्हाट हैव दे डन, you know I'm tired of saying this again and again, what is their fault, what have they done, why are we doing this to them, so the only message is let them live, jeene do logo ko jeene do, jo is duniya mein paida ho usko jeene do, usko judge mat karo, so for me Sabeet is that simple message, let people live with love, that's all, and I think you know aap log se kaha ki chalo ki aapko pyar mile aapko jeene do, main yehi kahungi अपने समाज के लोगों से, अपने सभी भारतवर्ष के लोगों से, देश विदेश के लोगों से को मैं कहना चाहती हूँ कि सीखना है तो अभय मीरा बरखा संदीप सर और समीर से और संदीप सर और इन लोगों से सीखिए कि प्यार कैसे दिया जाता है, दोस्ती कैसे निभाई जाती है और इक्वेलिटी कैसे आती है, इनसे सीखो। कितना चैलेंज रहा आपके लिए किरदार निभाने के लिए और रियल लाइफ में आपको समाज से या आपके जो दोस्तों से क्या कुछ करना चाहते हो आप रियल लाइफ में? देखिए आई थिंक सबसे बड़ी चीज़ मेरे लिए सिनेमा ही है, क्योंकि मैं एक एक्टर बनने
और अगर मुझे कहीं पर ही ऐसा मौका मिल जाए कि मैं उस चीज़ को रिप्रेजेंट कर सकूँ तो खैर मतलब इससे बड़ी तो कोई ब्लेसिंग मिल ही नहीं सकती है मेरे को। जहाँ तक चैलेंजेस की बात है, जब आप एक बहुत बड़ी चीज़ के साथ जुड़ जाते हैं तो चैलेंजेस उसके साथ आते हैं, और हर चीज़ का जैसे सिक्के के दो पहलू वैसे ही सफ़ेद के भी हैं। और बस थैंकफुल हूँ उस चीज़ का कि मैं उस जिम्मेदारी को निभा पाया। अगर नहीं अब मीरा मैम आपसे जानना चाहेंगे, मीरा मैम ओके कंप्लीट नो प्रॉब्लम, आई वाज जस्ट कंक्लूडिंग ओनली दैट आई होप आई हैव फुलफिल्ड माय ड्यूटी एंड आई थिंक अब जो बॉल है वो सोसाइटी के कोर्ट में, तो बस वो लोग अच्छे से उस चीज़ को एक्सेप्ट कर ले। मीरा मैम आपसे जानना चाहेंगे, इससे पहले आपकी फिल्म आई थी सेक्शन 375 राइट, इसके बाद आया सफ़ेद, आगे का क्या प्लान है आपको ऐसी फिल्में या फिर इससे हटके कोई फिल्में जो यू नो मैसेज रहे ऑडियंस के लिए? ऐसी फिल्में करनी है जिससे मैं कुछ बोल सकूँ, ऐसी ही फिल्में करनी है सो दैट आई कैन फील प्राउड ऑफ माय वर्क, और व्हेन आई गेट मैरिड व्हेन आई हैव किड्स दे फील प्राउड ऑफ माय वर्क। मुझे स्टीरियोटाइपिकल हीरोइन का काम करना ही नहीं, बहुत बड़ी बात बोलूँ लेकिन करना ही नहीं। Thank you, ma'am. Thank you. Thank you, guys.